जिला स्तर में कार्यरत राजस्व अमला मानकर मूल दरमा ओआरएसपी नियम अनुसार लेवल 9 को वृद्धि करने जिलापाल सुपारिश आधार में कैडर पुनर्गठन और ओआरएस पदोन्नति जिला स्तरीय राजस्व अमला को अवहेला सहित 10 दफा दाबी नहीं राजस्व अमला मैंने गत मास 7/7/2025 तारीख ठार कला बैच परिधान कर प्रतिवाद करते। फलस्वरूप मान्यवर ओडिशा राजस्व और विपर्य परिचालन मंत्री सुरेश पुजारी संघ सहित 9/7/2025 आलोचना कर खूब शीघ्र यार समाधान पर प्रतिश्रुति देते उपस्थित राजस्व अतिरिक्त मुख्य शासन सचिव 15 दिन भितर कैडर पुनर्गठन कार्य को संपादन करने को प्रतिश्रुति देते किंतु दुर्भाग्य और विडंबनार विषय जे यह एक मास समय बीती जाते जिला स्तरीय राजस्व अमला कैडर पुनर्गठन जाए हो पारा ना अन्य दाबीगुड़िक पूर्ण हो पारा ना। यह ओआरएस को केंद्र सरकार पक्षर जो विज्ञप्ति द्वारा राजस्व अमला माने ओआरएस पदवी को पदोन्नति पाइबार वंचित हे। राज्य सरकार राजस्व अमला मान प्रति वैमातृक मनोभाव प्रतिवाद और राज्य संघर आह्वान क्रमे खोर्धा जिलार समस्त राजस्व अमला पूर्व निर्धारित कार्यसूची अनुसार 11/8/2025 तारीख ठार सामूहिक छुट्टी रहे अनिर्दिष्ट काल पर्यंत आंदोलन आरंभ कर। निराकापुर बालंगीर मोबाइल टीवी।